नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में एंसेंट आयुर्वेदा में गिफ्ट ऑफ नेचर। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि आज के टॉपिक में हम आपको बताएंगे कैंसर क्या होता है, कैंसर कैसे ठीक किया जाता है, कैंसर के बारे में जानकारी देंगे। लेकिन मेरी एक छोटी रिक्वेस्ट है कि आज की ये जो वीडियो है इसको गलती से भी स्किप मत करना। आपको नॉलेज होनी बहुत ज़रूरी है, बिना नॉलेज के आप कैंसर ठीक नहीं कर पाओ। दोस्तों, कैंसर का मतलब मौत नहीं होता। ज़्यादातर लोग कैंसर के नाम से डर जाते हैं और जीने की याद छोड़ देते हैं, सारा पैसा भी खत्म कर देते हैं और हम अपना जो पर्सन है उसको भी गवा देते हैं। तो आज हम ये जानेंगे कैंसर होता क्या है, कैसे होता है और कैसे इसको ठीक किया जा सकता है। आयुर्वेद में दोस्तों हर चीज़ ठीक होती है। तो आज आपको बताते हैं कैंसर क्या है, कैसे ठीक होता है। देखो दोस्तों, कैंसर का सिंपल शब्द समझो कि हमारी बॉडी जो है वो 10 लाख ट्रिलियन सेल से बनी है। तो कई बार क्या होता है, जो कोई सेल होता है, किसी एक सेल को 35% से कम ऑक्सीजन लगातार 24 घंटे मिलती है। और जो सेल है वो रिपेयर होते हैं, वो सेल जो होते हैं ऑक्सीजन से रिपेयर होते हैं। जब किसी सेल को 24 घंटे लगातार 35% से ऑक्सीजन कम मिलती है तो वो कैंसर सेल में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। ये कैंसर में एक कारण है। दूसरा, कैंसर उन लोगों को होता है जो अपने खाने में नमक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। नमक का इस्तेमाल ज़्यादा करने से क्या होता है कि जो आपका खून है उसका पीएच लेवल बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि खून सेल खराब करना शुरू कर देता है और गांठें बनाना शुरू कर देता है। हालांकि सारे गांठें जो होती हैं वो कैंसर की नहीं होती, लेकिन कुछ गांठें होती हैं जो कैंसर में कन्वर्ट हो जाती हैं। बस इसी को कैंसर बोला जाता है, जिसमें एक्स्ट्रा ग्रोथ हो जाती है, डेड सेल बनना शुरू हो जाते हैं। क्यों बनते हैं ये किसी को समझ कम आता है। अब ठीक कैसे करना है? देखो दोस्तों, कैंसर का इलाज सिर्फ तभी संभव है अगर आप इसकी कीमो नहीं करवाओगे। याद रखिएगा, अगर आपने कीमो करवा ली तो फिर कोई गारंटी नहीं है ठीक होने की। वैसे मैंने ठीक होते देखा भी नहीं किसी को, जो सच बोले तो। ठीक होते हमने बस उसी को देखा है जिसने कीमो नहीं करवाई। कीमो क्या होता है? कीमो एक थेरेपी होती है, रेडियो एक्टिव किरणें होती हैं आपकी बॉडी से निकाली जाती हैं। तो ये बोला जाता है कि कैंसर सेल को मारा गया है, लेकिन आप शायद ध्यान नहीं देते। कैंसर सेल के साथ साथ आपके जो अच्छे सेल हैं, जो बॉडी की इम्यूनिटी है, हम उसको भी खत्म कर देते हैं। बॉडी के एकदम से बाहर चढ़ जाते हैं, इम्यून सिस्टम डेड हो जाता है और इंसान ज़्यादा परेशान हो जाता है और फिर बीमार होने के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक नहीं होते। आप पैसा भी खो देते हो अपना सारे का सारा, और अपना जो इंसान जो आपका घर का परेशान है, जो मेंबर है, उसको भी खो देते हो। उसका दर्द भी बहुत होता है। क्यों देते हो इतना दर्द? छोड़ो इसको। दोस्तों, कैंसर का अगर दुनिया में सबसे बड़ा इलाज है, कोई अच्छा है, तो वो हल्दी है। पहले डॉक्टर नहीं मानते थे, आज मानने लगे। हल्दी के अंदर एक पदार्थ पाया जाता है जिसको करक्यूमिन बोला जाता है, वो होता है इसका इलाज। और आजकल इसकी दवाइयाँ भी बहुत बनती हैं। इसका इलाज महंगी दवाइयाँ नहीं है। देखो दोस्तों, कैंसर से ज़्यादा जो इंसान मरते हैं ना, वो कैंसर से कम मरते हैं, कैंसर के इलाज से ज़्यादा मर रहे हैं। तो कैंसर का इलाज बहुत महंगा भी है और नुकसानदायक भी है। मैं ये तो बात कहूँगा कि अगर किसी ने कीमो कर ली है तो उस केस में तो हाथ मत ही डालिए। अब दुआ कीजिए कि वो बच जाए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ठीक है, कुछ केसों में ठीक भी हो जाता है, लेकिन उस पर ये औषधि काम नहीं करती। फिर ये औषधि सिर्फ उसी पे काम करती है जिन्होंने कीमो नहीं करवाया, कोई अंग्रेजी इलाज नहीं करवाया, तभी ये औषधि काम करेगी, नहीं तो काम नहीं करेगी। फिर आप करोगे और बाद में लिखोगे कि फायदा नहीं होता, तो उसका फायदा ही नहीं है। ठीक है दोस्तों। खैर दोस्तों, बताते हैं इसको आपको सबसे बड़ा इलाज। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने एक हरड़ का इस्तेमाल करना है। हरड़ को हृतकारी बोला जाता है, मतलब हर तरह के रोग को हर लेती है। ठीक है। हृतकारी का मतलब क्या हुआ कि इसका वृक्षण करना था। वृक्षण मतलब होता है लूज मोशन लगाना, अपने शरीर में जो भी गंदगी उसको बाहर निकालना है। हरड़ हमारे खून को बहुत जल्दी से साफ करती है। जब आप इसका रोज इस्तेमाल करोगे तो इसके इस्तेमाल करने से आपका पेट बिल्कुल साफ होना शुरू हो जाएगा।
साफ होना शुरू हो जाएगा तो आपका जो खून है उसके अंदर गंदगी भी ठीक होनी शुरू हो जाएगी। लेकिन एक बात याद रखना, इसके मरीज के अंदर सबसे पहले अगर बंद करना है तो नमक बंद करना है। वैद्य जो पुराने थे सबसे पहले नमक इसीलिए बंद करते थे क्योंकि नमक ही खून को सबसे ज़्यादा खराब करता है। जब नमक का इस्तेमाल नहीं करोगे तो आपकी प्रॉब्लम जल्दी ठीक होगी। तो नमक को आपको ज़ीरो करना है। दूसरा दोस्तों, थोड़ा बहुत सेंधा नमक आप ले सकते हो। इसके अलावा आपने क्या करना है, जो हरड़ है इसका पाउडर बना लीजिए। इसको घी के साथ या फिर अरेंडी के तेल के साथ थोड़ा सा गर्म करके पका के ले लीजिए। रात को लिया कीजिए ताकि पेट सुबह पूरी तरह से साफ हो जाए। आप त्रिफला का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो ये दोस्तों एक चीज़ है जो आपको रोज करनी है, क्योंकि हरड़ में लीवर के 6 रस होते हैं, वो सारे के सारे 6 रस को छोड़ के इसमें नमक वाला रस छोड़ के बाकी 5 होते हैं। आप इसका इस्तेमाल करोगे तो आपका पेट और शरीर पूरी तरह से ठीक होना शुरू हो जाएगा। वैसे भी बोलते हैं पेट साफ सब ठीक है, और पेट खराब सब खराब। दूसरा दोस्तों, अब इसका इलाज क्या है? इसके इलाज के लिए आपको चाहिए पहले हल्दी और दूसरा गौमूत्र, क्योंकि जो कर्क्यूमिन है ना वो हल्दी और गौमूत्र में ही पाया जाए। क्योंकि हल्दी ऐसा कर्क्यूमिन अगर किसी में है तो वो गौमूत्र में, इसीलिए गौ को बोला है। याद रखना दोस्तों, मैं गौमूत्र की बात कर रहा हूँ, गौ अर्क की बात नहीं कर रहा। और गौमूत्र भी देसी गाय का है, दूसरा कोई। काली गाय का मिलेगा और भी अच्छा, और ताजा मिले तो सबसे अच्छा। ये गौमूत्र आप लेके आइए, आधा कप गौमूत्र लीजिए और इसमें आधा ही चम्मच हल्दी डाल दीजिए। हो सके तो इसमें पुनर्नवा भी डाल दीजिए। पुनर्नवा भी एक बहुत अच्छी औषध है, इसका पाउडर बनाया मिल जाता है। तो इसको आप थोड़ा सा उबालिए, थोड़ा सा गर्म हो, जैसे एक उबाल आए तो इसको पीने को दीजिए। आप देखेंगे दोस्तों, जैसे ही आप इतना से इलाज करोगे ना तो कुछ ही दिनों में आपको वो जो रोगी है वो ठीक होना दिखता शुरू हो जाएगा। और लगातार करोगे तो ये रोग जड़ से समाप्त हो जाएगा। और भी जड़ी बूटियाँ हैं, लेकिन हम आपको उनके बारे में नहीं बताएंगे, क्योंकि वो चीज़ें जो है वो किसी ऐसे इंसान से करवानी चाहिए जो बहुत एक्सपीरियंस होल्डर है। आप घर पे तो ये इलाज कर सकते हो, और ये इलाज भी 100% काम करता है। 100 से 99% इसका रिजल्ट है, और बहुत तेजी से आपको दिखेगा। 1.5-2 महीने के अंदर आप पाओगे कि कैंसर लगभग खत्म होने की कगार पे आ गया है। तो दोस्तों पुनर्नवा जरूर डालिएगा, ये बहुत अच्छी औषध होती है। इसके अलावा आंवला बहुत अच्छा है, इसमें आंवले का इस्तेमाल आप कर सकते हो। आप चाहो तो त्रिफला भी इस्तेमाल कर सकते हो, त्रिफले का भी बहुत अच्छा इस्तेमाल किया जा सकता है। गलोए है, गलोए बहुत अच्छी औषध है इसमें। इन चीज़ों का आप इस्तेमाल कीजिए तो आपका जो कैंसर है ना बहुत जल्दी से ठीक होगा। गलोए क्या करती है, कैंसर सेल को रोक देती है और इम्यूनिटी को बरकरार करती है, तो कैंसर सेल बहुत जल्दी ठीक होना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा आजकल एक और है थेरेपी है, ठीक है, घर में कुछ और भी है। उसमें आपने क्या नेचुरोपैथिक एक फार्मूला अप्लाई करना है। ये क्या करना है आपने, आप सबसे पहले जो रोगी है ना उसका वजन तोल लीजिए। वजन तोलने के बाद जितना ही वजन आता है उसको सैलेड दीजिए, उसको 5 से गुना करिए। मान लीजिए 70 किलो है तो 5 से गुना करके 350 ग्राम सलाद हो गया। तो सुबह शाम सलाद जरूर दीजिए, दोपहर को दीजिए। फल फ्रूट में सेब वाला थोड़ा अच्छा चलेगा, अमरूद चलेगा, इस तरह के फल आप थोड़े बहुत दे सकते हो। हरे पत्तों का जूस बना के जरूर दीजिए। मतलब ये है कि पका हुआ खाना बंद कर दीजिए, जिस हद तक बंद कर सको आप। जितना कच्चा खाना खाओगे उतने ही जल्दी आपका कैंसर ठीक होना शुरू हो जाएगा। और ये भी मैं बोलता हूँ, अगर आप पूरी तरह से पका खाना बंद करके कच्चे खाने भी आ जाओगे तो ज़्यादा नहीं 10-15 दिन के अंदर अंदर आपको रिकवरी भी दिखना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों कोई भी बात समझ में ना आए तो आप हमें कॉल कर सकते हो, हमारा नंबर नीचे डिस्प्ले हो रहा है। इसके अलावा हमारा लास्ट में ईमेल आईडी है, मैसेज है, व्हाट्सएप नंबर है, तो आप चाहो तो हमें रिपोर्ट्स भी भेज सकते हो। कुछ पूछना हो तो पूछिए। मैं दोस्तों यही कहूँगा कि कैंसर इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है जितनी हमें सोच रही है। कोई भी कैंसर के साथ अच्छी जिंदगी जी सकता है, और अगर इस तरह से आप करोगे तो कैंसर से निजात भी मिल जाएगी। तो दोस्तों शुभकामनाएं देते हैं आपको कि आप अगर पहले से इस रोग से आपको कोई ग्रस्त ना हो, लेकिन अगर हो तो वो ठीक भी हो जाए। बाकी दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें बताइएगा जरूर। अच्छी लगी तो शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं दोस्तों ऐसी ही अच्छी जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।